Let us look at the applicability of arm's length principle. The importance of arm's length principle is that whenever there is a transaction which is an international transaction or other covered transaction which will be relating to the domestic transactions, and you have to calculate the income arising from such transaction, how that shall be calculated. Agar aapka koi transaction hai jo international transaction hai aur aapko is transaction se income nikalni hai, to wo kaise calculate hogi? Is cheez ke liye section 92 is the guiding section jo hame ye batata hai ki income kaise calculate karni hai ya principle kya hai. So first let us read this. But actually before reading this, let me explain a very simple point which all of you know, but still I think we should discuss it. When I calculate income, what is income actually? Income is nothing but the difference between revenue minus the expenses, right? So whenever the income has to be calculated, it is to be ensured that the revenue which is stated is correct, the expenses which are stated are correct. Now considering this principle, let us read section 92 and this will be clear to you better. Any income, when I say income, what do I mean? I mean this. From international transaction, we've already looked at the meaning of an international transaction, shall be computed on the basis of arm's length price. So section 92 क्या बोलता है कि अगर आपको कोई भी इनकम निकालनी है किसी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन के लिए, ये कैलकुलेट करने के लिए आपको जो बेसिस आप इसका लेंगे वो एक आर्म्स लेंथ प्राइस होगा. यानी जब आप ये रेवेन्यू कैलकुलेट कर रहे हैं, दिस शुड बी एट एन आर्म्स लेंथ प्राइस, एंड व्हेन यू आर लुकिंग एट एन एक्सपेंस, इवन दैट शुड बी एट एन आर्म्स लेंथ प्राइस. So suppose when I say an international transaction, it could be a transaction of exports by a company to its non-resident associated enterprise L Limited. Let us see what I mean by this. Suppose there is a company in India, XYZ. It has made certain export of goods or provided certain services to L Limited, which is a US entity. In such a case, the income arising from such a transaction will be computed basis the arm's length price. मतलब इस export की या फिर ये जो services हमने provide की है, इनके लिए जो income calculate होगी, the arm's length price will be computed for export of goods and the provision of services. Similarly, service provided to an AE L Limited. ये तो बात हो गई कि जब आप इनकम कैलकुलेट कर रहे हैं तो आपने रेवेन्यू कैसे लिया. इसके अलावा एनी एक्सपेंस, एक्सपेंस एज इन व्हाट आई टोल्ड यू ओवर हियर, और अलाउंस फॉर एनी इंटरेस्ट. अलाउंस फॉर एनी इंटरेस्ट मींस अगर आप कोई इंटरेस्ट पे कर रहे हैं किसी नॉन रेजिडेंट एसोसिएटेड एंटरप्राइज को, तो उसमें कितना इंटरेस्ट आपको अलाउ होगा, उसकी जो कैलकुलेशन है फॉर कंप्यूटिंग इनकम फ्रॉम इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन. मतलब अगर कोई इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन है जिसमें आप कोई एक्सपेंस कैलकुलेट कर रहे हैं या आप इंटरेस्ट की डिडक्शन क्लेम कर रहे हैं, वो कितना इंटरेस्ट आपको मिलेगा या कितना एक्सपेंस आपको मिलेगा, वो आपको कंप्यूट करना है अगर किसी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन का, शैल ऑल्सो बी कंप्यूटेड ऑन द बेसिस ऑफ आर्म्स लेंथ प्राइस ऑफ सच एक्सपेंस और इंटरेस्ट. मतलब ये एक्सपेंस कितना मिलेगा, आप इसका आर्म्स लेंथ प्राइस कैलकुलेट करेंगे. अगर आप इंटरेस्ट क्लेम कर रहे हैं उसका आर्म्स लेंथ प्राइस कैलकुलेट करेंगे. आपको रेवेन्यू जो है वो तो यहाँ पर कैलकुलेट करना ही था, ठीक है. तो सर, लेट्स से फॉर एग्जांपल, इफ यू रिसीव सर्विसेज फ्रॉम एन एई एन लिमिटेड और यू इंपोर्ट फ्रॉम अ नॉन रेजिडेंट एई एन लिमिटेड, लेट मी शो दिस टू यू. अभी हमने एक्सपोर्ट का देखा था, तो यानी अगर इस केस में अब आप रिवर्स देखेंगे, एक्स वाई जेड इज एन इंडियन कंपनी, एन लिमिटेड इज अ यूएस एंटिटी. एन लिमिटेड से एक्स वाई जेड कुछ गुड्स इम्पोर्ट कर रहा है, इम्पोर्ट करेगा तो क्या होगा, वो एज अ परचेज मेरे एक्सपेंस में जाएगा. अगर मैं कुछ सर्विसेज ले रहा हूँ तो क्या होगा, वो सर्विसेज डिपेंडिंग ऑन क्या सर्विस है, तो वो पर्टिकुलर सर्विस अकाउंट मेरा डेबिट होगा और मैं इसका एक्सपेंस क्लेम करूँगा. तो अगर ऐसा है, द आर्म्स लेंथ प्राइस विल बी कंप्यूटेड फॉर इम्पोर्ट्स ऑफ गुड्स, प्रोविजन ऑफ सर्विसेज टू ए ई
NE, N Limited. Right? The cost or expenses allocated or apportioned between associated enterprise under a mutual agreement or arrangement shall be at arm's length price. इस चीज़ को समझने के लिए पहले मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दिखाना चाहता हूँ. अगर मान लीजिए एक कंपनी है बी लिमिटेड जो किसी इंडिया के अलावा किसी कंट्री की रेजिडेंट है. एक्स लिमिटेड एक इंडियन कंपनी है. बी लिमिटेड कुछ सेंट्रलाइज फंक्शन करती है. सेंट्रलाइज फंक्शन जैसे ह्यूमन रिसोर्स, आईटी सर्विसेज. अब मान लीजिए सपोज इस कंपनी में 10 एम्प्लॉय है और इसी ग्रुप में दो और एंटिटीज हैं वाई और जेड. इन दोनों में भी 10-10 एम्प्लॉयज थे. टोटल एम्प्लॉय हो गए 30. अब ये पॉसिबल नहीं है कि हम ह्यूमन रिसोर्स का एचआर मैनेजर इस कंपनी में भी अपॉइंट करें, इसमें भी अपॉइंट करें और इसमें भी अपॉइंट करें, क्योंकि तीन जगह हमें सैलरी पे करनी पड़ेगी. तो इसलिए काफ़ी सारी कंपनीज क्या करती हैं कि वो एक सेंट्रलाइज जगह पर, जैसे बी लिमिटेड कंट्री ए है, वहाँ पर एक ह्यूमन रिसोर्स का बंदा हायर करती हैं जो रिक्रूटमेंट करता है फॉर ऑल दीज कंपनीज. बट इस बंदे की जो कॉस्ट है वो तो इन तीनों के काम के लिए है. तो फिर क्या होता है कि बी लिमिटेड आइडेंटिफाई करती है कि भाई ये जो बंदा है, जो एचआर का मैनेजर है, लेट्स से इसकी कॉस्ट $300 है और ये तीनों कंपनियों के लिए, एक्स के लिए, वाई के लिए और जेड के लिए बराबर काम करते हैं. तो वो क्या करते हैं, वो इसकी कॉस्ट 100 एक्स से रिकवर करेंगे, 100 वाई से रिकवर करेंगे और 100 जेड से रिकवर करेंगे. इससे बेनिफिट क्या हुआ, अगर एक्स हायर करता किसी को तो दे वुड हैव पेड $300 एज सैलरी, वाई वुड हैव पेड $300 एज सैलरी, जेड वुड हैव पेड $300 एज सैलरी. सो इंस्टेड ऑफ पेइंग 900, 3+3+3, इन्होंने $300 का ही कॉस्ट इनकर किया और सबको $100 दे दिए, जिससे सबकी कॉस्ट की सेविंग हो गई. इस चीज़ को हम बोलते हैं कॉस्ट एलोकेशन या कॉस्ट अपोर्शनमेंट.